अरे सरकारी नहीं बहनचोद, हमें सरकार बनना। अरे मैडम जी, सरकार बनाने के लिए स्टेज पे घंटों भाषण देना पड़ता है, लेकिन आप लोगों का तो 15 सेकंड के वीडियो में गाड़ फट के छुहारा हो जाता है। लेकिन 1 सेकंड। और ऊपर से मैडम जी के खुद के कंटेंट नहीं बन रहे, दूसरे के कंटेंट पे लिपसिंग करते दिन कट रहे हैं। चलिए मैडम जी सरकारी नौकरी को रिजेक्ट करने। अरे सरकारी नहीं बहनचोद। वाह भाई वाह, इसी को कहते हैं झाटे न चुची और बातें ऊंची ऊंची। और मान लीजिए पल भर के लिए आपकी सरकार बन भी जाए तो पब्लिक क्या कहेगी? लौड़ा का सरकार खत्म।